मध्य प्रदेश और राजस्थान में छोटे छोटे बच्चों की मौत पर हाहाकार। दोनों राज्यों में अब तक 11 बच्चों की जान गई है। अकेले मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 9 बच्चों की हुई है मौत। फ्रासिया में वायरल फीवर के बाद बच्चों की तबीयत बिगड़ी, किडनी फेल हो गई है और 9 बच्चों की जान चली गई। एडीएम ने बताया कि प्रशासन के पास 1420 बच्चों की लिस्ट है जो सर्दी बुखार से पीड़ित हैं। भरतपुर में कफ सिरप पीने से 2 साल के बच्चे की मौत का भी मामला आया सामने। 27 सितंबर को जयपुर के जेके लोन अस्पताल में हुई थी मौत।